Hello everyone, this is Dr. Shafila from Igloo Dost. Welcome to session 66 of Environmental Studies. Environmental Studies is an elective paper for graduation courses of Igloo. The exam pattern for this paper is objective, and the video sessions that we are uploading on official YouTube channel of Igloo Dost will help in cracking those objective questions. So to get daily updates, subscribe our channel and click on the notification button. So let's start with the first question of session 66. Chemosynthetic bacteria are. So chemosynthetic bacteria kya hai? Are they phagotrophs? Are they saprotrophs? Are they autotrophs? Ya fir heterotrophs? ठीक है? So phagotrophs मतलब जो अपना phagotrophs can be जो कि आपके other organism पे depend है for their food. ठीक है? Other चाहे वो प्लांट्स के ऊपर डिपेंडेंट है या एनिमल्स के ऊपर डिपेंडेंट है फॉर देयर फूड. सो दोज आर द फैगोट्रॉप्स. सो फैगोट्रॉप्स बेसिकली इंजेस्ट एंड डाइजेस्ट द फूड विद इन देयर बॉडी. ठीक है. सो फैगोट्रॉप्स कैन बी हर्बीवोर, दे कैन बी कार्निवोर, दे कैन बी ओमनिवोर. सो बेसिकली फैगोट्रॉप्स आर द हेटरोट्रॉप्स. ठीक है. सो जो दूसरों पे डिपेंड है फॉर देयर फूड आर द फैगोट्रॉप्स. सेप्रोट्रॉप्स क्या है आपके? सेप्रोट्रॉप्स आर द like they can be microorganisms, they can be bacteria, they can be fungus. So saprotrophs basically dead and decayed organic matter पे feed करते हैं. ठीक है. So those are the saprotrophs. अगर हम autotrophs की बात करें, autotrophs जो अपना खाना खुद बनाते हैं, for example plants. ठीक है. So sunlight या किसी और source of energy में अपना खाना खुद बनाना is autotroph. Heterotrophs are the organism which depend on others for their food. So they are just like आपके phagotrophs. So let's discuss what are the chemosynthetic bacteria. देखो एक process है, that is chemosynthesis. Chemosynthesis में क्या होता है आपका? इसमें organic matter बनता है. कैसे? आपके carbon containing जो molecules हैं, they are converted into organic matter. Carbon containing molecules like जिसमें one या two या more carbon है. ठीक है. For example methane या carbon dioxide. ठीक है. These are the carbon containing molecule. They are converted into organic matter, but not in the presence of sunlight. Instead of the sunlight, ये कैसे convert हो रहे हैं? किसमें कौन इसका source of energy है? That are the inorganic compounds. ठीक है. Energy obtained from inorganic compounds like hydrogen or hydrogen sulfide. So chemosynthesis एक process है जिसमें आपका organic matter बनता है. किससे बनता है? कार्बन कंटेनिंग मॉलिक्यूल से, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड या फिर मीथेन से ऑर्गेनिक मैटर बनता है, बट बिना सनलाइट के. सनलाइट मतलब सनलाइट वहां का सोर्स ऑफ एनर्जी नहीं है. सोर्स ऑफ एनर्जी विल बी हाइड्रोजन और हाइड्रोजन सल्फाइड. और वी कैन से द इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स, इनऑर्गेनिक कंपाउंड आर द सोर्स ऑफ लाइट. ठीक है. सो सोर्स ऑफ एनर्जी. सो कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया जो है, दे कैन बी यू नो कीमोसिंथेटिक अगर बैक्टीरिया की बात करें, वो अपना खाना खुद बनाते हैं. ठीक है. किसमें? इन द कहाँ से एनर्जी लेते हैं? फ्रॉम इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स. ठीक है. सो कीमोसिंथेटिक, मैंने आपको कीमोसिंथेसिस प्रोसेस बताया. सो बैक्टीरिया क्या है? जो अपना खाना बनाते हैं, बट एनर्जी वो सनलाइट से नहीं लेते. दे गेट द एनर्जी फ्रॉम द इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल. सो इसका मतलब अपना खाना खुद बनाते हैं. सो दे आर द ऑटोट्रॉप्स. क्लियर. So chemosynthetic bacteria are autotrophs. Moving on to the next question. The water cycle is driven by. So the picture on screen is water cycle. ठीक है. So water cycle को अगर हम देखें, like there are many processes in water cycle. Water जो आपका है, it is in continuous cycle. Earth के ऊपर ये continuation एक cycle में है. Like there are the processes in water cycle. Condensation, transpiration, sublimation, deposition, precipitation. So precipitation is like rainfall या आपका snowfall या sleet या hails. So precipitation basically पानी का गिरना on earth. It can be in terms of liquid, it can be in terms like solid form में हो सकता है, hail form में या semi solid है ना. तो ये snow, sleet, hails और या rainfall, ये सारी आपकी precipitation की types हैं. अगर हम condensation की बात करें, let's talk about evaporation first. ठीक है. Evaporation क्या है? When you are water is converting into vapor due to heat, so that is evaporation. Condensation kya hai? When the vapors are converting into gas, so that is the condensation. Transpiration kya hai?
जब आपके लिक्विड है, वेपर्स है, मतलब आपका जो पानी है दैट इज ऑन द लीव्स ऑफ द प्लांट्स, जब वो वाला पानी जो प्लांट्स की लीव्स के ऊपर है दैट इज कन्वर्टिंग इनटू वेपर्स, ठीक है, सो दैट इज द ट्रांसपीरेशन, ठीक है। सब्लिमेशन क्या है? सब्लिमेशन में आपका बेसिकली जो आइस है, ठीक है, दैट इज डायरेक्टली कन्वर्टिंग इनटू वेपर्स विदाउट गोइंग इनटू द लिक्विड स्टेट। सब्लिमेशन में आइस डायरेक्टली आपका वेपर में कन्वर्ट हो रहा है पर वो पहले लिक्विड नहीं बन रहा, सो दैट इज सब्लिमेशन। डेपोजिशन क्या है? जब आपके वेपर्स जो है वो डायरेक्टली आइस में कन्वर्ट हो रहे हैं बट वो आपका लिक्विड स्टेट में नहीं जा रहे, ठीक है, सो दैट इज द डेपोजिशन। सो दीज आर द यू नो दीज आर द प्रोसेसेस विच आर इन वाटर साइकिल, जो आपके वाटर को कॉन्टिन्यूएशन साइकिल में रखते हैं, ठीक है। पानी अर्थ पे आ भी रहा है, इवेपोरेट होके वापस जा भी रहा है, सो दिस इज द वाटर साइकिल। वाटर साइकिल को अल्टीमेटली कौन ड्राइव करता है? क्या ग्लोबल कार्बन साइकिल है या सन है या एटमॉस्फेयर है या हाइड्रोस्फेयर है, ठीक है। देखो, एटमॉस्फेयर एंड हाइड्रोस्फेयर दे प्ले एन इंपॉर्टेंट रोल इन हाइड्रो आपका वाटर साइकिल, ठीक है। सो दिस इज नॉट हाइड्रोस्फेयर, दिस इज हाइड्रोजन। सो यस, हाइड्रोजन इज अ पार्ट ऑफ आपका वाटर, H2O हाइड्रोजन। एटमॉस्फेयर इज अ यू नो पार्ट ऑफ वाटर साइकिल, आपका वाटर साइकिल के आपका मतलब आधे से ज्यादा प्रोसेसेस जो है वो आपके एटमॉस्फेयर में भी हो रहे हैं। ग्लोबल कार्बन साइकिल, कार्बन साइकिल बेसिकली कार्बन को मेंटेन करता है, तो दिस इज डिफरेंट फ्रॉम द वाटर साइकिल। सो वाटर साइकिल को अल्टीमेटली कौन ड्राइव करता है? द सन। अगर सन है, देखो आप पिक्चर में देख रहे हो, देयर इज अ सन ऑल्सो शोन इन द पिक्चर, तो सन है तो इवेपोरेशन हो रहा है, सन है तो आपके फर्दर प्रोसेसेस लाइक सब्लिमेशन और ये सब हो रहा है। सो सन इज द मेन एनर्जी, मेन जो है ड्रिवन फोर्स है इन वाटर साइकिल, ठीक है। सो आंसर इज बी। क्वेश्चन नंबर 3, विच ऑफ द फॉलोइंग व्यूज कंसीडर नेचर एज अ मदर एंड दैट शी कैन नॉट बी टेम्ड। तो इनमें से कौन सा व्यू ये कहते हैं कि नेचर हमारी मदर है और इसको तुम पालतू नहीं बना सकते, टेम नहीं कर सकते? ऑप्शंस आर यूरोपियन व्यू, इंडियन व्यू, सिनेटिक व्यू या नॉर्थ अमेरिकन व्यू। सो नॉर्थ अमेरिकन व्यू की बात करें, ये कहता है कि लाइक वी लिव इन विद इन द नेचर एंड वी आर अ पार्ट ऑफ नेचर, ठीक है। सिनेटिक व्यू जो है वो कहता है कि नेचर इज ब्यूटीफुल, नेचर जो है वो परफेक्ट है, वो ब्यूटीफुल है, ठीक है, बट नेचर हैज टू बी ट्रांसफॉर्म टू बी लव्ड, ठीक है, उसको ट्रांसफॉर्म होना पड़ेगा अगर उसको प्यार करना है। सो यूरोपियन व्यू क्या है? इट बिलीव लाइक वी हैव टू प्रिजर्व इन द प्रिजर्वेंस ऑफ नेचर, कि नेचर को प्रिजर्व करना है, ये यूरोपियन व्यू है। अगर इंडियन व्यू की बात करें, वो कहता है कि नेचर हमारी मदर है एंड इट कैन नॉट बी टेम्ड। सो दीज आर द डिफरेंट व्यूज अबाउट नेचर, यूरोपियन, इंडियन एंड सिनेटिक एंड नॉर्थ अमेरिकन व्यू। सो द इंडियन व्यू इज द आंसर फॉर दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। नेक्स्ट वी डू हैव मैच द टाइप्स ऑफ एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंसेस विद देयर रिस्पेक्टिव कैटेगरीज। तो आपको जो लेफ्ट साइड पे देयर आर द एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंसेस, पॉइजन, नॉइज, ओवर क्राउडिंग या एलर्जन। राइट साइड पे वी डू हैव द कैटेगरी कि वो फिजिकल इन्फ्लुएंस है या सोशियोलॉजिकल है या बायोलॉजिकल है या केमिकल इन्फ्लुएंस है, एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस है, ठीक है। सो यू हैव टू मैच दैट। ऑप्शंस में देखो, आपको बताना है कि फर्स्ट जो है दैट इज पॉइजन, क्या वो बायोलॉजिकल से रिलेटेड है, या नॉइज जो है वो क्या सोशियोलॉजिकल से रिलेटेड है। सो दीज काइंड ऑफ ऑप्शंस आर देयर, ठीक है। सो पॉइजन की बात करें, पॉइजन बेसिकली इट इज अ केमिकल, ठीक है। सो पॉइजन क्या है? केमिकल है। सो ये हमें नाम से समझ आ रहा है कि पॉइजन इज केमिकल, सो केमिकल इज 3। सो लेट्स डिस्कस सी ऑप्शन। सो सी ऑप्शन में फर्स्ट के साथ 3 मैच हो रहा है, ठीक है, सॉरी केमिकल इज डी ऑप्शन, ठीक है। सो फर्स्ट ऑप्शन के साथ डी मैच कहाँ पे हो रहा है? बी में भी और डी में भी। सो लेट्स डिस्कस बी एंड डी ऑप्शन फर्स्ट। सो पॉइजन इज रिलेटेड टू केमिकल, इट इज केमिकल, इट इज इट कम्स अंडर केमिकल कैटेगरी। नॉइज, नॉइज क्या है? बेसिकली नॉइज इज अनवांटेड साउंड, द साउंड विच डू नॉट यू डू नॉट वॉन्ट, है ना, जो तुम्हें नहीं चाहिए, अननेसेसरली साउंड है या अनवांटेड साउंड है, दैट इज नॉइज। सो अगर हम ऑप्शन देखें, फिजिकल, बायोलॉजिकल, सोशियोलॉजिकल, सो नॉइज इज अ फिजिकल फैक्टर, ठीक है। सो नॉइज आपका क्या है? इट इज फिज इट कम्स अंडर फिजिकल कैटेगरी। सो लेट्स सी बी और डी में से कहाँ पे नॉइज के साथ फिजिकल आ रहा है। सो इट इज बी इन बी ऑप्शन। सो पॉइजन के साथ फोर्थ ऑप्शन केमिकल, नॉइज के साथ फर्स्ट ऑप्शन फिजिकल। ओवर क्राउडिंग, देखो ओवर क्राउडिंग को आई विल रिलेटेड विद द कैरिंग कैपेसिटी।
सो कैरिंग कैपेसिटी होता है द कैपेसिटी ऑफ एन इकोसिस्टम टू होल्ड सर्टन नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म या मैक्सिमम नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म, कि एक इकोसिस्टम ज्यादा से ज्यादा कितने ऑर्गेनिज्म को होल्ड कर सकता है ताकि जितने भी ऑर्गेनिज्म है उन सबको नेचुरल रिसोर्सेज मिले, ऐसा ना हो कि वो अपने रिसोर्सेज के लिए फाइट करते रहे, ठीक है। सो वो होती है कैरिंग कैपेसिटी किसी इकोसिस्टम की। अगर हम उससे ज्यादा ऑर्गेनिज्म उस इकोसिस्टम में भर देंगे देन दे विल फाइट फॉर फूड, फॉर रिसोर्सेज, फॉर सनलाइट। सो ओवर क्राउडिंग बेसिकली क्या है, इट इज अ सोशियोलॉजिकल फैक्टर। सो अगर ओवर क्राउडिंग हो जाएगी तो आपका इकोसिस्टम इम्बैलेंस हो जाएगा। सो इट इज अ सोशियोलॉजिकल फैक्टर। सो थ्री के साथ मैच करेंगे हम टू। देन एलर्जेंस, एलर्जेंस बेसिकली हम कहते हैं कि फंगल एलर्जी या बैक्टीरियल एलर्जी, सो एलर्जेंस, सो एलर्जेंस आर बेसिकली कम्स अंडर बायोलॉजिकल कैटेगरी। सो फोर्थ के साथ वी डू मैच द थ्री। सो आंसर टू दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज बी, वेयर पॉइजन इज केमिकल, नॉइज कम्स अंडर फिजिकल इन्फ्लुएंस, ओवर क्राउडिंग अंडर सोशियोलॉजिकल एंड एलर्जन अंडर द बायोलॉजिकल। सो दिस इज द आंसर, आंसर इज बी, ठीक है। सो नेक्स्ट है, इन अ कॉनिफेरस फॉरेस्ट द सॉइल इज, देखो कॉनिफेरस फॉरेस्ट कौन से होते हैं जिसमें जो आपके ट्रीज हैं कॉनिफर्स आर डोमिनेंट, ठीक है। सो जो आपके ट्रीज हैं उनमें लीव्स की जगह जगह लीव इंस्टेड ऑफ लीव्स देयर आर डिडल्स, इंस्टेड ऑफ फ्लावर्स देयर आर कोन्स, सो दोज आर द कॉनिफेरस फॉरेस्ट, ठीक है। सो कॉनिफेरस फॉरेस्ट की जो सॉइल है दैट इज लाइट इन कलर और वो एसिडिक है और वो मिनरल डेफिशिएंट होती है, ठीक है। सो इसमें यू नो मतलब इसमें आपको एज इट इज यू हैव टू रिमेम्बर कॉनिफेरस की जो आपकी वेजिटेशन है, ठीक है, वो मतलब कोई हेल्दी कोई बहुत डेंस वेजिटेशन नहीं है कॉनिफेरस फॉरेस्ट में। ऐसी वेजिटेशन है जिनके जो ट्रीज हैं उनके लीव्स आर नीडल लाइक एंड फ्लावर्स आर लाइक कोन लाइक, ठीक है, एंड द सॉइल इज लाइट इन कलर, एसिडिक और वो मिनरल डेफिशिएंट होती है, ठीक है। सो आंसर टू दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन इज बी। सो दिस वाज द लास्ट क्वेश्चन ऑफ सेशन, लेट्स डिस्कस द अदर ऑप्शंस आल्सो। रिच इन मिनरल न्यूट्रिएंट, तो मिनरल न्यूट्रिएंट रिच नहीं होते क्योंकि उसकी सॉइल जो एसिडिक है, सो एसिडिक सॉइल में मिनरल ज्यादा नहीं होते। बेसिक या मिनरल डेफिशिएंट, मिनरल डेफिशिएंट तो है बट वो बेसिक नहीं है, वो एसिडिक है, लाइट कलर की है। मॉडरेटली बेसिक एंड रिच इन मिनरल, सो रिच इन मिनरल तो नहीं होती। सो कॉनिफर्स की जो सॉइल है एसिडिक एंड मिनरल डेफिशिएंट, सो आंसर इज बी। सो दिस वाज द लास्ट क्वेश्चन। सो लर्नर्स, दोज हु आर डूइंग ईदर पीजी और यूजी डिग्री फ्रॉम इग्नू, इग्नू दोस्त इज देयर टू हेल्प यू आउट। वी एट इग्नू दोस्त आर प्रोवाइडिंग लाइव एंड रिकॉर्डेड क्लासेस, वी आर गिविंग वैल्यू एडेड नोट्स टू आर लर्नर्स, वी आर ऑल्सो हेल्पिंग यू फॉर योर एग्जाम थ्रू एग्जामपीडिया। इन इग्नू दोस्त there is a continuous support from professional mentors who will be helping you for completing and submitting the assignments, for your career development, for scaling the personal and social development also. You can reach us out on the number 7594939297 via call or WhatsApp. You can also visit official website of IgnuDost. Thank you. See you in the next session.